सचिन को सचिन बनाने वाले रमाकांत जी थे। अमिताभ बच्चन को अमिताभ बच्चन बनाने वाले मोहम्मद अली साहब थे। एमबीबीएस की डिग्री लेने से डॉक्टर नहीं बनते। सीनियर डॉक्टर के साथ 10 से 15 साल प्रैक्टिस करने के बाद एक अच्छा डॉक्टर बनता है। जब ऑपरेशन चल रहा होता है तो जूनियर डॉक्टर्स खड़े रहते हैं, सीनियर डॉक्टर ऑपरेशन करता है और उन सब में वो देख रहा होता है कौन अच्छा है, वो उसको सारे गुरु मंत्र सिखाता है। अच्छा लॉयर एलएलबी से नहीं बनते। सीनियर लॉयर के साथ कई साल काम करने के बाद, उसकी फाइल उठाने के बाद और वो जितनी फीस दे उतनी फीस मन से रखने के बाद एक दिन आता है, उसकी भी नेम प्लेट लगी होती है, दिस इज सीनियर लॉयर। अच्छे लीडर आप तब बनते हो जब किसी सीनियर अपलाइन के साथ बढ़िया मिल के काम करते हो, तो एक दिन आपका भी नंबर आता है और जो आज उनका है वो कल आपका होगा। सचिन